ये देखें दोस्तों बजी, प्यारा सा बजी। ये असली है, नकली नहीं है। ओके, मुझे एक हाथ से इसको प्यार करना पड़ेगा। तो ओए, इसको छींक आ गई। ये मैंने वैसे पकड़ा हुआ है आज, और मैंने कहा वीडियो दिखा दूँ, क्योंकि जिसको बजी पे इंटरेस्ट है वो बजी देख ले। मेरे दोस्तों को बहुत है। तो रुक जाओ, बजी आ जाओ, नीचे आ जाओ। हुई छींकी आ गई, नीचे आ जाओ बजी, आ जाओ, बेड में आ जाओ। ये प्यारा सा बजी है, छोटू सा। मैं अभी, आप लोग देख सकते हैं, जल्दी जल्दी वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ बजी, आ जाओ। अगर मैं ऐसे गलत उठा रहा हूँ तो आप लोग मुझे बता सकते हैं। हुई, चलिए, मेरे वाले से छींके आ रही, मैं इसको रख दूंगा। ये अभी इसको ज़्यादा इस तरह प्यार करने से खुश होता है। और बस थोड़ी सी वीडियो दिखानी थी बज्जी की आपको मैंने। यार, इसको दो हाथों से, एक हाथ से मोबाइल पकड़ा है, तो इसको ऐसे दो हाथों से संभालते हैं। चलिए, मैं मोबाइल रखूँगा। और चलिए, बस आप लोग ने देख लिया, शुक्रिया देखने के लिए। बस ये छोटी सी एक वीडियो थी बज्जी की। बाय बाय।